बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। ऐ ग्रोह जिन्न इंस, तुम अल्लाह ताला की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। सदक़ल्लाहुल मौलाना अज़ीम। मैं आज आपको कश्मीरी टंगी के बारे में बताना चाहता हूँ। ये अल्लाह की नामतों में से एक नेमत है। अल्लाह ताला ने हमारे लिए यहाँ कितनी नेमतें पैदा की हैं। सूरज, चाँद, तारे, निबातात, हैवानात और चिंद परिंद, ये दरख्त, ये फल फूल, ग़िज़ाएँ, ताज़ा गोश्त, पानी, हवा, रोशनी, क्या कुछ नहीं हमारे लिए अल्लाह ताला ने पैदा किया। हमें हर वक्त अल्लाह का शुक्रगुज़ार होना चाहिए और इस पर गौर व फिक्र करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए कितनी ग़िज़ा, किस तरह की ग़िज़ाएँ हमारे लिए पैदा की हैं। अब बंदा सोचने में मजबूर हो जाता है कि इस दुनिया में हर चीज़ फ़ायदेमंद है, तो क्या सांप और बिच्छू वगैरह भी फ़ायदेमंद हो सकते हैं? हाँ, ये डॉक्टर से पूछें और डॉक्टर हज़रात आपको बेहतर बताएंगे कि ये इनका ज़हर दवाइयों में इस्तेमाल होता है। बहुत हैवी किस्म की जो बीमारियां हैं उनके लिए इनका ज़हर इस्तेमाल होता है। तो आज मैं आपको इस कश्मीरी टंगी के बारे में इंफॉर्मेशन देना चाहता हूँ। माशाल्लाह ये जो टंगी है इसको चीकू भी बोलते हैं। इसको अगर आप खाएंगे तो ये मैदे को तंदुरुस्त रखती है। मुंह में छाले वगैरह हों तो वो भी इससे ख़त्म हो जाते हैं। उसके अलावा अगर खाने से पहले खाएंगे तो ये गैस वगैरह ख़त्म करती है, कब्ज़ हो वो भी ख़त्म हो जाती है और ये खाने को हज़म करती है। ये देखें, ये बहुत मज़े की चीज़ है। अभी तकरीबन ये तैयार होगी 15-20 दिन के बाद। अभी थोड़ा इसमें जायका उस तरह का नहीं है, ये कच्ची कच्ची नज़र आ रही है। तो ये देखें माशाल्लाह, ये तो ऊपर देखें, दरख्त पर देखें, ये देखें सामने दरख्त पे लगाए। ये बहुत कसरत से, बहुत ज़्यादा तादाद में, वाफुर मिकदार में ये पैदा होती हैं यहाँ कश्मीर में। बहुत मज़े की चीज़ है। ये देखें, ये आप इस तरह काट कर जैसा छली पकाई जाती है, इस तरह रेत में आप इसको भी पका सकते हैं और इंजीर की तरह भी इस्तेमाल करें। जिस तरह इंजीर इस्तेमाल होती है, इसको भी खुश्क करके आप इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके बेशुमार फ़ायदे हैं। सबसे पहला फ़ायदा मैं आपको बताऊं कि इसको अगर आप चूल्हे में पकाकर या रेत में पकाकर इसको इस्तेमाल करेंगे तो नज़ला ज़ुकाम वगैरह वो दूर हो जाता है, खांसी वगैरह वो भी ख़त्म हो जाती है और ज़्यादातर ये जिगर को ठंडा रखती है, मसाने को कुव्वत बख्शती है, बहुत मुफीद है और जायके में भी बहुत लजीज है। ये देखें, अभी इसमें पानी या खुश करके इस्तेमाल करें, आप पीस कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ऐसे खाएंगे तब भी बहुत मज़े की है, बहुत मज़े की चीज़ है। मज़ीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। इंशाअल्लाह जल्द अगली वीडियो आएगी।